बड़ा स्वागत है प्रोग्राम सचो सच विच। हाँ डॉक्टर साहब, साड़ी अगली ईमेल अजीतगढ़ मोहाली पंजाब तो वीर सुखजिंदर सिंह खालसानी जी दी है। ये लिखते हैं, वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह। मेरी पिछली ईमेल के जवाब में डॉक्टर साहब ने हिंदुस्तान की मौजूदा लोकतंत्री स्थिति के सच में बहुत सोहने ढंग बयान किया। SOS 07022013 के इसे ही प्रोग्राम की वीडियो यूट्यूब पर पाने समय भाग दो दे नाम से भी भाग पहले नू ही दोहराया गया सी। मैं इस संबंधी यूट्यूब पर भी लिखा सी अते एक ईमेल भी की सी, पर इस भाग नू दोबारा यूट्यूब पर नहीं पाया गया। जेकर संभव हो सके तो SOS 07022013 के असल भाग दो नू दोबारा यूट्यूब पर पाया जाए। कई दिनों की उड़ीक तो बाद ही मैं इस संबंधी दसना जरूरी समझिया, क्योंकि इस प्रोग्राम नू वड्डी गिनती विच देखा जाता है अते चंगे नतीजे भी सामने आ रहे हैं। संत सिपाही जरनैल सिंह जी खालसा पिंडरां वाले अपनियां तकरीरां समय यह भी कहिंदे हुंदे सन कि जिन्ना चिर कौम दे हर गबरू अते मुटियार नू गुलामी दा अहसास नहीं हुंदा, उन्ना चिर सिखां दे गलों गुलामी नहीं लैणी। गुलामी दे अहसास तों बाद ही आजादी लई संघर्ष शुरू हुंदा है। जिहड़े वीरां भैणां नू अजे तक गुलामी दा अहसास नहीं होया, उन्हां नू डॉक्टर साहब अपने विचार जरूर देन ਤਾਂ ਕਿ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਛੇਤੀ ਪੂਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕੇ। ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਜਿੰਦਾਬਾਦ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਹਾਂਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ, ਵੀਰ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਖਾਲਿਸਤਾਨੀ ਜੀ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਅਜੀਤਗੜ੍ਹ ਮੋਹਾਲੀ ਜਿਹਦਾ ਪਹਿਲਾ ਨਾਂ ਸੀ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਲਿਖਿਆ ਜੀ ਜੀ, ਜਿਸ ਐਪੀਸੋਡ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਕਿ ਉਸ ਨੂੰ ਰਿਪੀਟ ਸੀ ਫਸਟ ਜਾਂ ਸੈਕਿੰਡ ਪਾਰਟ 'ਚ ਜੀ। ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਹ ਈਮੇਲ ਮੈਂ ਟੈਕਨੀਕਲ ਜਿਹੜੇ ਅਪਲੋਡ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਾਰਵਰਡ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਡਬਲ ਚੈੱਕ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜੀ ਜੀ, ਪਰ ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਦੇਖਾਂਗਾ। ਮੋਸਟ ਲਾਈਕਲੀ ਉਹ ਗੂਗਲ ਕਰਕੇ ਦੇਖਣ ਅਪਲੋਡ ਜ਼ਰੂਰ ਹੋਇਆ ਹੋਏਗਾ ਉਹ ਪਾਰਟ ਵੀ ਜੀ। ਸਰ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਕੋਟ ਕੀਤਾ ਹੈ ਸੰਤ ਜਰਨੈਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਖਾਲਸਾ ਪਿੰਡਰਾਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਆਪਣੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਪੀਚਿਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਅਕਸਰ ਕਿਹਾ ਕਰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਹਰ ਸਿੱਖ ਗੱਭਰੂ ਮੁਟਿਆਰ ਨੂੰ ਅਹਿਸਾਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੁਲਾਮ ਹੈ, ਉਹ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਜਨਰਲੀ ਹਰ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਹੀ ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਵੀ ਇਹ ਜੇ ਅਹਿਸਾਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਸੀਂ ਗੁਲਾਮੀ ਦੇ ਸੰਗਲ ਤੋੜਨ ਦੇ ਲਈ ਕੁਛ ਕਰੋਗੇ ਨਹੀਂ ਜੀ। ਇਹ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਜ਼ਮਾਨੇ ਤੋਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਇੱਕ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਲੰਘ ਗਈ, ਜਿਵੇਂ ਵੀਰ ਫਰਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਉਸ ਪੀਰੀਅਡ ਦੇ ਜਾਂ ਤਾਂ ਬਾਬੇ ਬਣ ਗਏ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ ਨੇ ਜਾਂ ਦੇਸ਼ ਛੱਡ ਗਏ ਬਾਹਰ ਚਲੇ ਗਏ ਅਤੇ ਕੁਛ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰ ਦਿੱਤੇ। ਸੋ ਜ਼ਾਹਰ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਉੱਥੇ ਨਿਕਲੀ ਜਾਂ ਆਈ ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਅੱਜ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟੂਲਸ ਨੇ ਜਾਣਨ ਦੇ ਜੀ, ਸੋਸ਼ਲ ਨੈਟਵਰਕਿੰਗ, ਜਿਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਸੰਭਵ ਹੈ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਪਾਬੰਦੀ ਲਾਏਗੀ। ਆਲਰੇਡੀ ਬੰਬਈ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਖਬਰ ਹੈ ਕੱਲ੍ਹ ਦੀ BBC ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਸੀ ਜੀ ਕਿ ਸਾਰੇ ਹੀ ਜਿੰਨੇ ਸੋਸ਼ਲ ਨੈਟਵਰਕਿੰਗ ਸਾਈਟਸ ਨੇ ਜਾਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਮੋਨੀਟਰ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਔਰ ਬੰਬਈ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆਪਣੀਆਂ ਸਪੈਸ਼ਲ IT ਸਪੈਸ਼ਲ ਟੀਮਾਂ ਲਾਈਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਐਕਟਿਵ ਨੇ, ਕੌਣ ਲਿਖ ਰਿਹਾ, ਕਿਹੜਾ ਵਿਸ਼ਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਕੀ ਹੈ। ਹਾਲਾਂ ਬਹਾਨਾ ਉਹਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਲਾਇਆ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰ ਮੋਨੀਟਰ ਇਸ ਲਈ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਜਾਣਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹੈ ਵੀ ਦੇਸ਼ 'ਚ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਜਿਵੇਂ ਅੰਨਾ ਹਜ਼ਾਰੇ ਦੇ ਵੇਲੇ ਜਾਂ ਮਨੀਪੁਰ ਵਾਲੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸਾਮੀਆਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਦੋਂ ਇੱਕਦਮ ਈਮੇਲਾਂ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਵਾਇਲੈਂਸ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਉਹਨੂੰ ਚੈੱਕ ਰੱਖਿਆ ਜਾਏ। ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਇਹ ਸਾਰਾ ਪਾਰਟ ਇੱਕ ਅਵੇਅਰਨੈਸ, ਉਹਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਕਾਫੀ ਚਿੰਤਾ ਦਾ ਵਿਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸਿੱਖ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਕੀ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਉਹ ਤਾਂ ਲੋਕਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਹੈ। ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਾਇਸਪੋਰਾ ਹੈ ਉਹ ਕਾਫੀ ਪਾਵਰਫੁੱਲ ਹੈ, ਔਰ 35 ਲੱਖ ਸਿੱਖ ਜਿਹੜਾ ਭਾਰਤ ਦੇ ਨਕਸ਼ੇ ਦੀ ਕੈਦ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਫੇਸਬੁੱਕ ਨੂੰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਨੂੰ ਟੂਲ ਬਣਾ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਅਦਾ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਭਾਈ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਰਾਜੋਆਣਾ ਵਾਲੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਹੋਈ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਬਾਹਰਲੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਸੀ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬਹੁਤ ਐਕਟਿਵ ਵੀ ਸੀ ਜਿਹੜੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ 1-2 TV ਚੈਨਲ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ ਕਵਰੇਜ ਕੀਤੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ, ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰਿਪੋਰਟਰਸ ਨੂੰ ਵੀ ਡਰਾ ਧਮਕਾ ਕੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਝੂਠੇ ਕੇਸ ਪਾਉਣ ਦੀ ਧਮਕੀ ਦੇ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੋਂ ਦੌੜਾ ਦਿੱਤਾ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਮੀਡੀਆ ਇੱਕ ਪਾਵਰਫੁੱਲ ਟੂਲ ਹੈ। ਅਸੀਂ
अपना फर्ज जरूर अदा कर रहे हैं। किन्नी देर असी अदा कर पावांगे, किन्नी देर कंटिन्यूटी रहेगी, कदों वो बैन ला के ब्लॉक कर देंगे जां साडे साधन सानू किन्ना क अलाउ करनगे इहनू कंटिन्यू करना, लेकिन जिन्नी देर तक साडे कोल ये अपॉर्चुनिटी है अपनी गल कहण दी, असी प्रिंट मीडिया नू भी इस्तेमाल करदे हां जी, जिवें मैं दस्सिया सी अगे वी कि साडियां लिखतां वी जिहड़े ईवन कुछ पंजाब दे मैगजीन वी ने जिन्हां दे विच फतेहनामा है, जागृति है, पहले सिख शहादत भी वो लगातारता दे नाल छापदे ने, लेखां नू भी हर हफ्ते साडी लिखत हुंदी है, तो मंथली ने मैगजीन्स। सो साडा वीर सुखचंद्र सिंह जी यतन है कि असी अवेयरनैस पैदा करिए, तुसी पंजाब च बैठे हो भावें तुसी ज़्यादा सख्त माहौल नू फेस कर दे हो, पर जिवें तुहाडे कोल लिखण दी स्किल है अपने वर्गे होर वीरां भैणां नू नाल जोड़ो, एक मूवमेंट खड़ी करो पंजाब च, भावें छोटे छोटे नुक्कर मीटिंगां ही करो पिंडां दीआं नुक्करां ते जा के, वीकेंड ते ही जाओ जी, मिथ लो किथे जाणा है, थोड़ा बहुत लिटरेचर लिखो सिंपल वो लोकां तक पहुँचाओ। सो इहदे च कोई शक नहीं है कि इग्नोरेंस जां अज्ञानता सब तो वड्डा दुश्मन है और ज्ञान ही चानण है जी। डॉक्टर साहब साडी अगली ईमेल सऊदी अरेबिया तों वीर आमिर जी दी है, ये लिखते हैं, डॉक्टर साहब सलाम ते सत श्री अकाल, मैं पाकिस्तानी तुहानू सलाम पेश करदा हाँ, मेरी तुहानू एक बेनती है कि अजकल बंबई हमलिया ते इंडियन साजिश सामने आई है, उन्हें बारे टीवी 84 के दर्शकों नू जरूर दसो, इस कारे नाल पाकिस्तान की काफ़ी बदनामी हुई है, पर हुण सारी साजिश ते अजमल कसाब की वीडियो भी सामने आ गई जिंदे चों जाहिर हुंदा है कि वह हिंदू सी मुस्लिम नहीं। दूजी मेरी यह बेनती है कि जे मेरी इस ईमेल नू तुसी बोलन दे काबिल समझो ते जड़े प्रोग्राम विच तुसी इंदे बारे गल करोगे उसका रेफरेंस मैनू ईमेल जरूर कर देना, मैं उसनू जरूर देखना चाहवांगा। हाँ जी डॉक्टर साहब, भाईजान आमर जी जिहड़े बेशक पाकिस्तानी मूल दे ने पर उन्होंने स्लैश पा के सऊदी अरेबिया भी लिखा, सो जाहिर है काम सऊदी अरेबिया च करदे होणगे जी। उन्हां दा शुक्रिया कि उन्होंने प्रोग्राम देखिया और सानू ईमेल भी लिखी जी। देखो केस भारतीय पार्लीमेंट ते हमले दा होए, गोधरा कांड जिन्हों आधार बना के नरेंद्र मोदी ने 2000 तो ज़्यादा मुसलमाना दा कतलेआम किया गुजरात दे विच जी, किसी हद तक ईवन हेमंत कारकरे जिन्हें के समझौता एक्सप्रेस के पिछे छुपे हुए चेहरे करनल परोत साधवी प्रग्या इन्हों लिया सी, उसका मर्डर किया गया और उस पीरियड से किया गया जदों के अजमल कसाब वाली सारी कहानी मुंबई च दहशतगर्द हमलों की सामने लिया गई जी। और इस दे भी अबव एक महाराष्ट्र के ही डायरेक्टर जनरल रहे पुलिस के जड़े मुसलमान सन उन्हां दी एक किताब हू किल्ड करकरे वो मैं पढ़न का मौका मिले, वैसे गूगल करके होर भी उन्हों पढ़ सकते हैं बाय करके जी। वो अखां खोलन वाली सी कि किस तरीके दे नाल हिंदुस्तान दियां जिहड़ियां सेंट्रल एजेंसीज ने उन्हां दे विच हिंदू तवी घुसपैठ है जी, किवें उन्हां ने घट गिणतियां नू टारगेट करके सिख होण मुसलमान होण उन्हां दियां जथेबंदियां आप ही बना के उन्होंने खाते दे विचों पांदे ने जी। और उदी एक उदाहरण हुण ही सामने आई है कि इशरत जहां मामले दे विच कल्ली गुजरात पुलिस दे डीजीपी लैवल दे जां डिप्टी डायरेक्टर लैवल दे बंदे ही शामिल ने, इंटैलीजेंस ब्यूरो जी जिहड़ा हिंदुस्तान च रा जां थर्ड एजेंसी दे बराबर दी एक जमात है, आई बी जिहड़ी है अंग्रेज़ां दे जमाने दी है, रा थर्ड एजेंसी तां इंदिरा गांधी ने बनाईयां ने जी, थर्ड एजेंसी इंदिरा गांधी ने बनाई, राज जी है वह भी 47 तो बाद होंद छाई। सो उदेच हुण जे इशरत जहां नू चुकिया मुंबई तो जांदा गुजरात च मारिया जांदा है, हिंदुस्तान का इंटैलीजेंस ब्यूरो का की काम है, क्योंकि ला एंड ऑर्डर स्टेट का मामला है गुजरात दे विच जी बिल्कुल। सो जे असी सिखां दे हवाले नाल देखिए कैनेडा च आ के जिहड़ा एयर इंडिया का दुखांत किया 330 के करीब पैसेंजर मारे गए सिखां दे खाते च पाया गया, हुण जे ब्रिटिश कोलंबिया दी सुप्रीम कोर्ट दे जज ने दोनों सिखां नू रिपदमन सिंह मलक और अजायब सिंह बागड़ी जिन्हां नू दोषी बनाया होया सी और मीडिया ने पहला ही ट्रायल करके वो हादसा सिखां दे खाते च पाया सी, जे जज ने दोनों नू एक्विट कीता ते गल उन्हों भी समझ आ गई कि ये एक वड्डी साजिश है जिदे थले हो सकदा कुछ भोले पाले सिख जिहड़े नू वरते गए होण, पर एक कम इन्हां दी इंडियन दी इंडिया दी एजेंसीज दा है और उन्हां दी जिहड़े
सिखां नूं दहशतगर्दी च दहशतगर्दी दे खाते च पाउण लई इंटरनेशनल टैररिज्म दे जी ये कारा करवाया गया। सो मैं समझदा भी वीर अमर जी ने ठीक किया क्योंकि हुणे ही एक जड़ा सबूत ईवन पार्लियामेंट के हमले के हवाले नाल सामने आया जी। अजमल कसाब जां अफजल गुरु, अफजल गुरु नूं भारतीय पार्लियामेंट के हमले के दोष फांसी की सजा दिती गई, इन्हां दोनों नूं चुप चपीते जिहड़ी सजा दिती गई। हुण जिहड़े कोई इंकशाफ खास तौर पर जिवें अफजल गुरु का इशू सी, वह बिल्कुल एक बेगुनाह नौजवान जिहड़ा एक मैडिकल डॉक्टर दा डॉक्टरी दा स्टूडेंट सी, अपने परिवार बच्चों के नाल अपना गृहस्थी जीवन जो रहा सी, उन्हूं बिल्कुल ट्रैप किया गया, बिल्कुल झूठा ट्रायल। और जजा ने अपने फैसले च कहा कि जी असी जिहड़ी कलैक्टिव लोकां दी, लोकां दा मतलब बहुगिणती हिंदुओं की जिहड़ी है कॉन्शियंस, उन्हूं जिहड़ा संतुष्ट करन दे लई ये कर रहे हैं। सो सानूं कोई भुलेखा नहीं है। और खास तौर जिहड़ा पार्लीमेंट का अटैक सी इस दे बारे कोई 9/11 होके हटिया सी अमरीका च। सो इंडियंस जिहड़े ने वह जहाज़ ते चढ़ना चाहुंदे सी अमरीकनां दे ये दसण दे लई कि जी देखो साडे नाल भी असी भी दहशतगर्दी का शिकार हैं। सो वह सारी ड्रामेबाजी सी। और मुंबई वाले च हेमंत कारकरे वाली गल प्रूवन है, तो जे कारकरे वाली गल प्रूवन है तो जिहड़ा हुण नवां सबूत ईवन अजमल कसाब के हवाले नाल भी आया, ये भी कितने ना कितने इंडीकेट करता है कि वह भी उवें ही ट्रैप किए गए होण। फेस भावें वह पाकिस्तानी सी जां इंडियन सी तो डिबेटेबल होए गए, पर वह उवें किए गए होण जिवें कैनेडा दे विच सिखां नूं कदे तलविंदर सिंह परमार दा नां लै दिओ, कदे किसी होर दा नां लै दिओ, पर ऑपरेशन बेसिकली वह इंडियन एजेंसीज का सी। और ये भी जिहड़े ऑपरेशन ने, और गोधरा कांड, और जिवें जिहदे थले ये कहा गया जी उन्होंने बोगी नूं अग ला दित्ती दूजा करता, बिल्कुल नहीं, उन्होंने पहला ही प्लैन किया सी कि जी ये रेल गड्डी च ड्रामा करके अग वैसे लगी तो उन्होंने पहला ही प्लैन किया होया सी कि सिखां नूं उन्होंने मुसलमानों नूं मारना है। जिवें नवंबर 84 च सिखां दी नसलकुशी बड़ी प्लैंड तरीके नाल कीती गई। सो असीं समझदे हां कि ये गल इन्होंने भाईजान ने लियांदी है नोटिस दे विच, और असीं इस नूं बिल्कुल जिहड़ा इंडियन एजेंसियां दा कारा समझदे जी। डॉक्टर साहब इत्थे लैणा इक छोटा ब्रेक। व्यूअर्स साडे नाल इस तरह जुड़े रहो, मिलदे हां आफ्टर द शॉर्ट ब्रेक।